Hi guys, I'm giving away iPhone 6 32GB. All you have to do to win this phone is to subscribe to this YouTube channel and follow me on Twitter and Instagram. हाय गाइस, मेरा नाम है शुभम और आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ एप्पल का मैजिक कीबोर्ड। ये iMac के साथ आपको फ्री मिलता है, पर अगर आपके पास कोई और मैक है तो आपको ये कीबोर्ड अलग से खरीदना पड़ेगा। इसकी कीमत यूएसए में तो $100 है, पर इंडिया में अमेजोन पर यह कीबोर्ड आपको मिल जाएगा 13,000 रुपये के आसपास। एप्पल का ये मैजिक कीबोर्ड काफ़ी लाइट और पतला सा है। इसका वेट है 200 ग्राम के आसपास। ये कीबोर्ड आप आईपैड या आईफोन के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। ये कीबोर्ड ब्लूटूथ कनेक्टिविटी सपोर्ट करता है और OS 10.11 या उससे न्यूअर पर चलता है। मैजिक कीबोर्ड के साथ आपको मिलती है लाइटनिंग केबल, क्योंकि आपको मैजिक कीबोर्ड को अब चार्ज करना पड़ता है। पहले आपको इसमें लगानी होती थी बैटरीज। आप इस लाइटनिंग केबल की मदद से अपने कीबोर्ड को कनेक्ट कर सकते हैं कंप्यूटर के USB पोर्ट से। अब बात करते हैं कीबोर्ड की। ये कीबोर्ड आपको दो कलर्स में मिल जाएगा, व्हाइट और स्पेस ग्रे। तो मेरे पास इस वक्त व्हाइट कलर है। इसमें फ्रेम मेटल का है और कीज में दिया गया नया सीजर मैकेनिज्म, जो कि एप्पल कहते हैं 33% ज़्यादा स्टेबल है। तो पुराने कीबोर्ड से इसमें आपको की ट्रैवल थोड़ा कम मिलता है। ये कीबोर्ड बैकलिट नहीं है, तो अंधेरे में थोड़ी दिक्कत हो सकती है। मैकबुक यूजर्स को डेफिनेटली ये एक ड्रॉबैक लगेगा। कीबोर्ड के ऊपर आपको मिलता है लाइटनिंग कनेक्टर, जिससे आप इस कीबोर्ड को चार्ज कर सकते हो। ये ऑलमोस्ट 2 घंटे लेता है पूरा चार्ज होने में, और आप इस कीबोर्ड को चार्जिंग के वक्त भी यूज़ कर सकते हो। ऊपर राइट साइड की तरफ मिलेगा पावर स्विच और लेफ्ट साइड की तरफ है ब्लूटूथ एंटीना सिस्टम। कीबोर्ड के पीछे मिलता है ग्लॉसी प्लास्टिक और बीच में एप्पल का लोगो और चारों तरफ रबर के फीट। आप इस कीबोर्ड को दो तरह से कनेक्ट कर सकते हैं। पहले तो ब्लूटूथ के थ्रू, जिसमें आपको जाना होगा सिस्टम प्रेफरेंसेस में, उसके बाद ब्लूटूथ में और क्लिक करना होगा पेयर के ऑप्शन में। दूसरा मेथड है लाइटनिंग कनेक्टर, जिससे आप केबल के थ्रू कीबोर्ड को पेयर कर सकते हैं। इसकी कैप्स लॉक की बैकलिट है, जिसमें दिया गया ग्रीन इंडिकेटर। कीबोर्ड के ऊपर आपको मिलते हैं कुछ फंक्शंस की, जैसे ब्राइटनेस के कंट्रोल, मिशन कंट्रोल, लॉन्चर की और मीडिया कंट्रोल्स जैसे प्ले, पॉज, फॉरवर्ड, रिवाइंड, म्यूट, वॉल्यूम अप एंड वॉल्यूम डाउन, और आखिरी में इजेक्ट बटन मिलता है। ओवरऑल एप्पल के इस मैजिक कीबोर्ड पर टाइपिंग एक्सपीरियंस काफ़ी बढ़िया है, और ये कीबोर्ड काफ़ी फास्ट है, क्योंकि कीज में ट्रैवल काफ़ी कम है। तो जिन्हें टाइपिंग आती है लाइक मी, वो इस कीबोर्ड को काफ़ी इंजॉय करेंगे। सबसे अच्छी बात मुझे इस कीबोर्ड की लगी कि इसको सिर्फ चार्ज करके यूज़ कर सकते हैं। आपको कोई बैटरी लगाने की जरूरत नहीं पड़ती, और एक बार चार्ज करने पर यह 2 महीने आराम से चल जाता है। बस मुझे एक कमी लगी, वो है बैकलिट। इस प्राइस रेंज में ये कीबोर्ड बैकलिट होता तो अच्छा होता। ये सिर्फ मैक कंप्यूटर्स के साथ ही काम करता है। तो बस यही था मेरा मैजिक कीबोर्ड का छोटा सा रिव्यू, और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर लो, और फिर मिलेंगे।